अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा, अगर आपके पास रिक्शा है और इसका क्रास ख़राब हो चुका है तो आपने क्रास किस तरह से रिपेयर करना है। इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा। इसके लिए इसको कहते हैं चरचहे। आपने इस चरचहे को नया लेना है। नया चरचहे आपको मिलेगा तकरीबन 220 रुपये में आपको मिलेगा, ठीक है। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा ये चरचहे आपने इस क्रास में किस तरह आपने फिट करना है। तो वीडियो आप गौर से देखिए। अगर आप इस क्रास को फिट करते हो तो आपने ग्रीस ज़रूर लगाना है। अगर आपने ग्रीस नहीं लगाया है तो ये क्रास 30 दिन भी नहीं चलेगा। तो ग्रीस आपने ज़रूर लगाना है।
ये 2 लाके हमने लगा दिया है, आपने भी ये चारों लाके इस तरह से लगाना है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे हर न्यू वीडियो आपको बर वक्त मिल सके।